नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल सेल सपोर्ट और एक नए वीडियो पे। तो आज हम आपको बताने वाले हैं एक HP ऑल इन वन PC के बारे में, जिसमें जब भी ऑन करते हैं तो उसमें 3 लॉन्ग और 4 शॉर्ट बीप आता है। तो आइए हम चलते हैं HP PC पे और देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है और ये कैसे ठीक होगा। ये है अपने पास HP का ऑल इन वन PC और हम इसका पावर ऑन कर रहे हैं। ये पावर ऑन कर दिया है और ये बीप आप सुन सकते हैं। ये 3 लॉन्ग बीप हो गया, 1 2 3 4। ये 4 शॉर्ट बीप हो गया। यहाँ पे लाइट भी ब्लिंक करता है बीप आने पे। तो इसमें क्या समस्या है और कैसे ठीक होगा हम आपको बताएंगे। इसका एडाप्टर जो इसके साथ HP का एडाप्टर मिला था ओरिजिनल, वो किसी कारणवश खराब हो गया है और हम इसमें दूसरे मॉडल का एडाप्टर लगा रहे हैं, जिस कारण ये बीप आ रहा है। तो अभी अपने पास है डेल का एडाप्टर 65 वाट मोटी पिन, और ये लगाने के कारण जो है इस पर बीप आ रहा है। तो हम इसको 65 वाट से हटाकर 90 वाट का एडाप्टर लगाकर चेक करते हैं और देखते हैं बीप बंद हो रहा है या नहीं। तो ये है अपने पास 90 वाट का एडाप्टर और इसको हम दोबारा लगाकर चेक करते हैं। ये था 65 वाट, इसको हम हटा दे रहे हैं और इसको हम पावर पे लगाने के बाद इसमें लगाकर दोबारा से चेक करते हैं और देखते हैं ये बीप बंद हुआ कि नहीं। ये हमने एडाप्टर प्लग कर दिया है और फिर से ऑन कर रहे हैं। सिस्टम ऑन हुआ है और वही बीप आ रहा है जो कि 65 वाट एडाप्टर में आ रहा था। तो अब हम क्या करेंगे, ये डेल का ओरिजिनल एडाप्टर था जो कि इस पे सपोर्ट नहीं किया। ये डेल का ओरिजिनल एडाप्टर था, इस पे सपोर्ट नहीं किया। ये भी डेल का ओरिजिनल एडाप्टर था, ये दोनों एडाप्टर सपोर्ट नहीं किया है। तो एक है हमारे पास लैबकेयर कंपनी का एडाप्टर। लैबकेयर कंपनी काफ़ी अच्छा कंपनी होता है और इसके सारे प्रोडक्ट अच्छे होते हैं। अगर आप भी लैपटॉप, डेस्कटॉप या संबंधित कोई भी पार्ट्स लेना चाह रहे हैं तो लैबकेयर कंपनी का ले सकते हैं। बहुत अच्छा एडाप्टर होता है, बहुत अच्छी क्वालिटी होती है लैबकेयर कंपनी में। तो ये है HP का कंफर्टेबल एडाप्टर HP 65 वाट स्मार्ट पिन, मोटी पिन पे है ये। इसको हम इसमें लगा दे रहे हैं। ये हमने इसको निकाला है, मोटी पिन पे है और इसको हम यहाँ पे इस PC में दोबारा से लगा दे रहे हैं। ये इसमें लाइट आ गई है और इसको हम प्लग कर दिए हैं और अभी हम इसको दोबारा से ऑन कर रहे हैं। ऑन होने के बाद देखते हैं ये सिस्टम फिर से बीप कर रहा है या नहीं। तो ये सिस्टम देखिए आप, ऑन हो गया है। जिसमें बीप साउंड की दिक्कत थी वो ठीक हो चुकी है, मतलब कि जो दिक्कत था इसमें एडाप्टर से था। ये सिस्टम ऑन हो चुका है, देख सकते हैं सिस्टम ऑन हो चुका है। डेल का एडाप्टर इस पर सपोर्ट नहीं कर पाया था, इसलिए हमने लैबकेयर का एडाप्टर लगाया और सिस्टम ऑन हो गया है। अगर आपके भी सिस्टम में भी ऐसी कोई समस्या आ रही है तो आप पहले एडाप्टर चेंज करके चेक कर लें। लेकिन ये तभी चेंज हो, एडाप्टर की समस्या तभी मानी जाएगी जब आपके PC में 3 लॉन्ग और 4 शॉर्ट बीप आएगा, तभी एडाप्टर की समस्या मानी जाएगी। फिलहाल अभी ये PC ठीक है, हमने एडाप्टर चेंज कर दिया है और सिस्टम पूरी तरह से ऑन हो चुका है। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।